ओडिशा को माड़ी आसुची विपद डराइला आईएमडीर रेड वार्निंग ए सब जिला को बड़ वर्षा टेंशन माड़ी आसुची बड़ विपद कलाहांडिया मेघ तो कंदाउथिला हेले एबे डराइबाकू आसुची सांघातिक झड़ वर्षा ओडिशा मुंड उपरे एबे झुलुची मेघमालार महाविपद राज्यर किछि अंचल रे एमिति वर्षा हेबो जे बाहरकू बाहरिबा मुश्किल होई पड़िबो। भारतीय पाणीपाग विभाग बा आईएमडी पक्षरु सीधा सड़क रेड अलर्ट जारी करा जायछि। प्रबल वर्षा सह अति प्रबलरु भयंकर वर्षा सांगकू झड़ पवन भी बहिबो। तेणु जदि आपण घरु बाहरिबाकू भाबुचंती तेबे 100 थर चिंता करंतु। डराउछि पाणीपाग विभाग रो रेड अलर्ट। उत्तर ओडिशा उपकूल रे एक शक्तिशाली लघुचाप सृष्टि होईछि जहां आगामी 24 घंटा मध्य आहरी सांघातिक हेबाकू जाउछि। यह धीरे धीरे उत्तर पश्चिम दिगकू माड़ी आसुथिला बेले ओडिशा पई आनि दैछि सबुठारु बड़ टेंशन। आसंता 24 घंटा पई राज्यर किछि स्थान रे अत्यंत प्रबल वर्षा हेबार आशंका रहिछि। एथिपई आईएमडी पक्षरु रेड वार्निंग जारी होईछि। आसंता 18 तारिख पर्यंत भीषण वर्षा सह झड़ पवन लोकंको निद हजाई दो बोली पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग केन्द्र। विशेषकरी बालेश्वर मयूरभंज केन्दुझर এই অঞ্চলের যে অধিক বর্ষা হব অরেঞ্জ अलर्ट রে তিন জেলা কো রাখিছি আঞ্চলিক পাণিপাগ বিভাগ কারণ আজ সকাল হি উত্তর ওড়িশা উপকূল রে গোটে লঘুচাপ ক্ষেত্র সৃষ্টি হইছি। ଏହା উত্তর দিগরে গতি করি পশ্চিমবঙ্গ উপকূল মুহাঁ होउची। आर प्रभाव रे आज आसंता काली 18 तारिख दिन 16, 17, 18 तीन दिन प्रबल अति प्रबल वर्षा उत्तर ओडिशा पर रही। वर्षा सह पवन रो बेग मध्य अधिक रही पारे। आज ठारू 18 अगस्त पर्यंत उत्तर पश्चिम एवं याकू लागि रहितिबा पश्चिम मध्य बंगोपसागर रे स्थिति संगीन रही पारे। समुद्र रे उठिबो विशालकाय ढेउ। पवन रो बेग घंटा प्रति 40 रु 50 किलोमीटर रहिबाकू थिबा बेले मझिरे मझिरे यह 60 किलोमीटर बेगरे आसी माड़ हेबो। 60 किलोमीटर बेगर एही झटका पवन जेकोसी मुहूर्त रे बड़ धरणर क्षति घटाई पारे। ओडिशा को आज आईएमडी रेड अलर्ट रखी। विशेषकर ओडिशा उत्तर ओडिशा रे हेवी वर्षार अलर्ट रही। एटी प्रबल वर्षा हम वर्षा तो लगी रंगक वज्रपात और झटका पवन चेतावनी पाणीपाग विभाग देछि। अनेक अंचल आज वज्रपातर संभावना अच्छी लोक मैंने सतर्क रुहतु। झटका पवन गस्टिंग विंड कथा जदि आम कहबा ताले घंटा प्रति 50 किलोमीटर रही पारे से सतर्क रुहतु। भयंकर लघुचाप प्रभाव केवल ओडिशा रे सीमित रहिबो नाही। पश्चिमबंग बांग्लादेश एवं उत्तर उपकूल आंध्र प्रदेश समुद्रकूलिया अंचल रे पाग बेस अशांत रहिबो। सेथिपाई पाणीपाग विभाग पक्षरु माछ धराळींकु कड़ा चेतावनी दिया जायछि। आज ठारू आसंता 18 पर्यंत उत्तर पश्चिम एवं पश्चिम मध्य बंगोपसागर भितरकू जीवा पई संपूर्ण बारण करा जायछि। जीवन प्रति विपद थिबारु केही भी समुद्र मुहां न हेबाकू निर्देश दिया जायछि। खास करी तळिया अंचल रे पानी पसिबार संभावना थिबारु एबे ठारू ही सतर्क होई जातु। प्रशासन पक्षरु मध्य स्थिति उपरे कड़ा नजर रखा जायछि। ब्यूरो डिजिटल सह भुवनेश्वर मौसुमी महांती रिपोर्ट कनक न्यूज।